हेलो फ्रेंड्स, डिवाइन केयर में एक बार फिर से आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज जो हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो है हिकअप्स, जिसको कि हम हिचकी भी कहते हैं। फ्रेंड्स, हमारे यहाँ हिचकी को लेकर बहुत सारी बातें जुड़ी हुई हैं। जैसे कि अगर किसी को हिचकी आ रही है तो हम उसको बोलते हैं कि तुम्हें कोई याद कर रहा है, और फिर ऐसा माना जाता है कि अगर हम उस पर्सन का नाम ले दें जो उसको याद कर रहा है तो उसकी हिचकी रुक जाती है, या फिर उसको कोई ऐसी शॉकिंग बात कह देते हैं कि जिससे उसकी हिचकी रुक जाती है। बिकॉज़ ऐसा माना जाता है कि उसका ध्यान बट जाता है दूसरी तरफ, तो उससे क्या होता है, हिचकी रुक जाती है। लेकिन आज हम बात करेंगे फ्रेंड्स कि साइंटिफिकली हिचकी क्या है। फ्रेंड्स, क्या होता है कि जो हमारा चेस्ट वाला एरिया है और जो हमारा अपर एब्डोमेन है, उसके बीच में एक मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है, एक पर्दे की तरह, उसको कि हम डायफ्राम कहते हैं। अब जब भी हम ब्रीद इन करते हैं, ब्रीद आउट करते हैं, मतलब कि हम सांस लेते हैं और सांस छोड़ते हैं, तो वो जो मस्कुलर स्ट्रक्चर है वो हर बार हिलता है। अगर हमारी कोई भी लय बिगड़ जाए, जो रिदम चल रही है वो बिगड़ जाए, तो उसकी वजह से क्या होता है कि जो वो डायफ्राम है वो सडन टाइट हो जाता है, सिकुड़ जाता है। एंड उसके सिकुड़ने से क्या होता है, हमें हिचकी आती है। वो जो एक आवाज़ होती है या उसकी वजह से जो एक कंडीशन बनती है, उसको हम हिचकी कहते हैं। तो फ्रेंड्स, ये तो हुआ इसका एक साइंटिफिक कारण कि क्यों आती है हमें। अब कई बार क्या होता है कि ये हमारे डाइजेशन में कोई प्रॉब्लम है, उसकी वजह से भी आ जाती है। कई बार हमने बहुत मिर्च मसाले वाला खाना खा लिया, उसकी वजह से भी आनी शुरू हो जाती है। या हम बहुत जल्दी खाना खा रहे हैं, बात करते हुए खा रहे हैं, उसकी वजह से भी हिचकियाँ आ जाती हैं। कारण बहुत सारे हो सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम होम रेमेडीज़ की बात करें या हम ये बात करें कि हम इसको कैसे कंट्रोल कर सकते हैं अपने से, तो उसके लिए कहा जाता है कि हम कुछ सेकंड्स के लिए अगर अपने ब्रीथ को रोकें तो वो हिचकी अपने से रुक जाती है। या एक होम रेमेडी मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, इसको मैंने बहुत यूज़ भी किया है, कि जो कार्डमम होती है, हरी इलायची, जिसको कि हम छोटी इलायची भी कहते हैं, अगर जिसको बहुत ज़्यादा हिचकियाँ आ रही हैं वो उसको चबा के खा ले तो हिचकियाँ रुक जाती हैं। फ्रेंड्स, इन सब के साथ मैं एक ट्रीटमेंट एक्यूप्रेशर का आपके साथ शेयर करना चाहूँगी, जो कि मैग्नेट की हेल्प से है। सिंगल पॉइंट है, देखते हैं कौन सा है वो पॉइंट और कहाँ पर है। फ्रेंड्स, ये पॉइंट हमें हमारे हाथ के बैक साइड मिलेगा। पॉइंट का नाम है ST40। कहाँ पर मिलेगा फ्रेंड्स ये पॉइंट? मिडिल फिंगर में है, टुवार्ड्स इंडेक्स फिंगर। मैं इसकी लोकेशन आपको बताती हूँ। जो ये हमारा ऊपर वाला जॉइंट है, इससे नीचे इधर साइड लाइन पे, मैं आपको स्केच पेन से कलर लगाकर दिखाती हूँ, पॉइंट बनाकर। ब्लैक पेन से मैं आपको पॉइंट बता रही हूँ। ये फ्रेंड्स इसकी लोकेशन है। हमें इसको क्या करना है, प्रोब की हेल्प से 5 से 7 बार हम इसको डीप प्रेशर देंगे। सॉफ्ट एंड डीप प्रेशर, प्रेस एंड रिलीज, प्रेस एंड रिलीज। स्टिमुलेट करने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर एक मैग्नेट लगाएंगे। यहाँ हमें एनर्जी को घटाना है। तो फ्रेंड्स, आपको मैं हर वीडियो में बता रही हूँ कि ये ब्योल मैग्नेट्स होती हैं, ये एक तरफ से पीली होती हैं एंड एक तरफ से सफ़ेद होती हैं। अगर हम पीली साइड स्किन पे टच करेंगे तो हम वहाँ की एनर्जी को बढ़ा रहे हैं, और अगर हम सफ़ेद साइड, वाइट साइड को टच करेंगे स्किन पे, इसका मतलब क्या हुआ, हम एनर्जी को घटा रहे हैं। तो इस केस में हमें एनर्जी को घटाना है, तो हम क्या करेंगे, सर्जिकल टेप लेंगे और उस पर हम मैग्नेट को इस तरह से लगाएंगे कि वाइट कलर जो है वो हमारी स्किन को टच करे। अब हम इसको यहाँ इस तरह से अप्लाई कर देंगे। ठीक है फ्रेंड्स, ये बाइलेटरल है, दोनों हाथों में है। हमें इसको दोनों हाथों में अप्लाई करना है। और किस समय लगाएं, जब किसी पर्सन को लगातार हिचकी आ रही हैं, आप इस ट्रीटमेंट को तभी अप्लाई कर दें। और अगर किसी को टेंडेंसी है कि उसको बहुत ज़्यादा हिचकी आती है, तो हम इसको फिर रूटीन में यूज़ करेंगे। हम रात को लगा लें, 6 से 8 घंटे हम इस ट्रीटमेंट को लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये जानकारी अच्छी लगी है
तो आप अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करें। यहाँ फ्रेंड्स मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगी कि अगर किसी को कंटिन्यूअस हर दिन हिचकियाँ आती जा रही हैं तो डेफिनेटली उसको डॉक्टर को कंसल्ट करना चाहिए। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।